सब्सक्राइब करें और पंखा वाले भी लाइक कर दो यार। पंखा आया था 1885 में और कूलर आया था 1991 में। तो मुझको 1 पॉइंट दे दो यार। चलो ले लो, हो गया तुम्हें 1 पॉइंट। पंखा आ जाता है 2000 तक में, कूलर आता है 5000 तक में, तो पंखा को 1 पॉइंट। तब फैन कम बिजली खपत करता है और कूलर ज़्यादा बिजली खपत करता है, तो फैन को 1 पॉइंट। और कूलर ठंडी हवा भी देता है और गर्मी हवा भी देता है, और पंखा में ऐसा कुछ नहीं है, तो 1 पॉइंट 2 पॉइंट कूलर को। तो बिना रीज़न फैन।